ओम एक पवित्र ध्वनि है। यह हिंदू, बौद्ध, जैन और सिख धर्मों में पवित्र मानी जाती है। ओम को ब्रह्मांड की मूल ध्वनि माना जाता है। ओम को 3 अक्षरों से मिलकर बना हुआ माना जाता है, अ, उ और म। इन तीनों अक्षरों में त्रिदेवों का वास माना जाता है। ओम को शांति का प्रतीक माना जाता है। ओम का उच्चारण करने से मन शांत होता है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। ओम को ब्रह्मांड की आवाज भी कहा जाता है। बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार ओम ब्रह्मांडीय ध्वनि है जिसने ब्रह्मांड की रचना की थी। ओम को परमात्मा या ईश्वर का पहला शब्द माना जाता है। ओम को ध्यान का पर्याय माना जाता है। योग साधक इसे शांति का द्वार मानते हैं। ओम को अंतर्राष्ट्रीय इकाई प्रणाली में विद्युत प्रतिरोध की मानक इकाई भी माना जाता है। इसे ग्रीक अक्षर ओमेगा से दर्शाया जाता है। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे चैनल संस्कृति दुनिया में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में ओम लिखना ना भूलें। चलिए अब करते हैं ज्ञान की बात। ओम या ओंकार परमात्मा ईश्वर उस एक के मुख से निकलने वाला पहला शब्द है जिसने इस संसार की रचना में प्राण डाले। ओम की 3 मात्राएं हैं, अकार, उकार और मकार, जो प्रकृति के 3 गुणों को बताती है। अकार सतुगुण को, उकार रजोगुण को और मकार तमोगुण के प्रतीक है। ओम के ऊपर बिंदी तीनों गुणों से परे या तीनों में समानता की निर्गुणता के प्रतीक है। ओम के उच्चारण का साधक जब ये जानकर जाप करता है तो वो सांसारिक गुणों में दोष दिखता हुआ निर्गुणता को शीघ्र ही प्राप्त हो जाता है। ओम के जाप सही उच्चारण से शारीरिक ऊर्जा को आध्यात्मिक ऊर्जा से और उस आध्यात्मिक ऊर्जा को ब्रह्मांडीय ऊर्जा से जोड़ जीव अस्तित्व के परम आनंद को प्राप्त कर सकता है। वैदिक शास्त्रों में ओम की बहुत महिमा कही गई है। मार्कंडेय पुराण में योग ऋषि दत्तात्रेय जी ने बताया है, मानव को ओम रूपी धनुष पर अपनी आत्मा रूपी बाण को अपने लक्ष्य उस एक ईश्वर की ओर साथ देना चाहिए। ओम ब्रह्मांड में सदैव विराजमान है और जीव भी सही अभ्यास से उसके उच्चारण द्वारा इस ब्रह्मांड की गूंज से जुड़ असीम आनंद की प्राप्ति कर सकता है। ईश्वर के साथ ओम का वाचक भाव संबंध नित्य है, सांकेतिक नहीं। संकेत नित्य या स्वाभाविक संबंध को प्रकट करता है। सृष्टि के आदि में सर्वप्रथम ओंकार रूपी प्रणव का ही स्फुरन होता है। तदंतर 7 करोड़ मंत्रों का आविर्भाव होता है। इन मंत्रों के वाच्य आत्मा के देवता रूप में प्रसिद्ध है। ये देवता माया के ऊपर विद्यमान रहकर माइक सृष्टि का नियंत्रण करते हैं। इनमें से आधे शुद्ध माया जगत में कार्य करते हैं और शेष आधे अशुद्ध या मलिन माइक जगत में। इस एक शब्द को ब्रह्मांड का सार माना जाता है। अमेरिका की संस्था नासा ने सूर्य की आवाज रिकॉर्ड की है, किंतु अपने कानों की क्षमता 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक ही होती है, किंतु सूर्य से रिकॉर्ड की गई आवाज की फ्रीक्वेंसी काफी ज्यादा है। इसलिए नासा ने उसे कॉम्प्रेस करके सुनने की चेष्टा की। उन्होंने जब यह आवाज सुनी तो आश्चर्य का बड़ा धक्का लगा। वह आवाज भारतीय मंत्र ओम था। नासा के वैज्ञानिकों को यह समझ में नहीं आया कि हजारों वर्षों पूर्व भारतीय योगियों ने इसका शोध कैसे किया, जबकि इस आवाज की क्षमता अपने कानों को ग्रहण करने की क्षमता से कई गुना ज्यादा है। ओम मंत्रोच्चार के योग्य उच्चारण करने से ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता शरीर में बढ़ जाती है, जिससे शरीर और मस्तिष्क की कार्य क्षमता बढ़ती है। अतः वैज्ञानिक अनुसंधानों तथा रिसर्च स्टडीज से यह सिद्ध हो गया कि पुरातन जमाने से योगियों ने जो दावा किया है कि ओम नाम जपने से मनुष्य को तनाव से मुक्ति मिलती है, उदासी दूर होती है, एकाग्रता बढ़ती है, मन शांति मिलती है और व्यक्ति आनंद का अनुभव करता है, यह सभी बातें सत्य हैं। ओम ऐसा मंत्र है जिसमें जिह्वा का उपयोग नहीं होता। गूंगा भी ओम बोल सकता है। गुरु नानक देव जी का एक शब्द एक ओंकार सतनाम बहुत प्रचलित तथा 100% सत्य है। एक ओंकार ही सत्य नाम है। राम कृष्ण सब फलदायी नाम ओंकार पर ही निहित है तथा ओंकार के कारण ही इनका महत्व है। बाकी नामों को तो हमने बनाया है, परंतु ओंकार ही है जो स्वयंभू है तथा हर शब्द इससे ही बना है। हर ध्वनि में ओम शब्द होता है। अब जानते हैं इसके महत्व और लाभ के बारे में। ओम 3 अक्षरों अ, उ और म से मिलकर बना है, जो त्रिदेव ब्रह्मा, विष्णु और महेश तथा त्रिलोक भूर्भुवः स्वः भुवः लोक तथा स्वर्ग लोक का प्रतीक है। पद्मासन में बैठकर इसका जाप करने से मन को शांति
तथा एकाग्रता की प्राप्ति होती है। ज्योतिषियों का कहना है कि ओम तथा एकाक्षरी मंत्र का पाठ करने से दांत, नाक और जीभ सबका उपयोग होता है, जिससे हार्मोनल स्राव कम होता है तथा ग्रंथि स्राव को कम करके यह शब्द कई बीमारियों से रक्षा तथा शरीर के 7 चक्र कुंडलिनी को जागृत करता है। अक्षर का अर्थ जिसका कभी क्षरण न, ऐसे 3 अक्षरों अ, उ और म से मिलकर बना है ओम। माना जाता है कि संपूर्ण ब्रह्मांड से सदा ओम की ध्वनि निश्रित होती रहती है। हमारी और आपके हर श्वास से ओम की ही ध्वनि निकलती है। यही हमारे आपके श्वास की गति को नियंत्रित करता है। माना गया है कि अत्यंत पवित्र और शक्तिशाली है ओम। किसी भी मंत्र से पहले यदि ओम जोड़ दिया जाए तो वह पूर्णतया शुद्ध और शक्ति संपन्न हो जाता है। किसी देवी देवता, ग्रह या ईश्वर के मंत्रों के पहले ओम लगाना आवश्यक होता है। जैसे श्री राम का मंत्र ओम रामाय नमः, विष्णु का मंत्र ओम विष्णवे नमः, शिव का मंत्र ओम नमः शिवाय प्रसिद्ध है। कहा जाता है कि ओम से रहित कोई मंत्र फलदायी नहीं होता, चाहे उसका कितना भी जाप हो। मंत्र के रूप में मात्र ओम ही पर्याप्त है। माना जाता है कि एक बार ओम का जाप 1000 बार किसी मंत्र के जाप से महत्वपूर्ण है। ओम का दूसरा नाम प्रणव अर्थात परमेश्वर है। तस्य वाचकः प्रणव अर्थात उस परमेश्वर का वाचक प्रणव। इस तरह प्रणव अथवा ओम एवं ब्रह्म में कोई भेद नहीं है। ओम अक्षर है, इसका क्षरण अथवा विनाश नहीं होता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ। अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।